भारत की तरफ से अभी अर्जुन MK-1A टैंक के एक अनमैन्ड वेरिएंट को बनाने का प्लान किया जा रहा है। भारत और यूएस के बीच होने वाली प्रेडेटर ड्रोन की डील को फाइनल करने के लिए एक अलग ही कमेटी को सेटअप करने का प्लान किया जा रहा है। इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से पहली बार एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर यानी कि ध्रुव हेलीकॉप्टर की मार्क 3 वेरिएंट को भुवनेश्वर में डिप्लॉय किया जा रहा है। और अंत में ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर इशू को लेके पाकिस्तान की तरफ से भारत को जंग की धमकी दिया जा रहा है। ऐसे ही कुछ और खबरों के बारे में हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडियन डिफेंस न्यूज के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए डिफेंस अपडेट्स के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट मेन बैटल टैंक को लेके है। अब मेन बैटल टैंक मॉडर्न डे वॉरफेयर की शुरुआती दौर से ही जंग में एक मेजर रोल को प्ले करते आ रहे हैं और जंग के दौरान इनको सबसे सेफ व्हीकल माना जाता है। लेकिन अभी के मॉडर्न डे ड्रोन और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल की वजह से ये धीरे धीरे अपनी एडवांटेजेस को खोने लगे हैं। और रिसेंटली हुई दो लड़ाई में, यानी कि अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच हुई लड़ाई में और रशिया और यूक्रेन के बीच हुई लड़ाई में हमने देखा है कि एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल के खिलाफ एक्टिव प्रोडक्शन सिस्टम के बिना मेन बैटल टैंक काफी इजी टारगेट बन रहे हैं। इसी वजह से आजकल के सभी मॉडर्न मेन बैटल टैंक्स के अंदर एक्टिव प्रोडक्शन सिस्टम को इंक्लूड करने की कोशिश किया जा रहा है, जो कि जंग में इनकी सर्वाइवलिटी को काफी हद तक इंक्रीज करने में मदद करने वाला है। अभी ज्यादातर ह्यूमन बेस्ड सिस्टम के बदले अनमैन्ड सिस्टम को प्रेफरेंस दिया जा रहा है और जिस तरीके से हवा में ड्रोन्स को ऑपरेट किया जा रहा है, ठीक वैसे ही अभी लैंड में भी ड्रोन्स को डिप्लॉय करने का फैसला किया गया है। और इस प्रोग्राम में भारत भी पीछे नहीं है और अभी भारत की तरफ से अर्जुन टैंक को बेस करके एक अनमैन्ड टैंक को डेवलप करने का फैसला किया गया है। यानी कि इसमें जो मेन चेसिस होने वाली है वो अर्जुन MK-1A टैंक का ही होने वाला है, लेकिन इसमें कोई भी क्रू मेंबर मौजूद नहीं रहेंगे। बदले में इनको रिमोटली ऑपरेट किया जाएगा। अब इस प्रोग्राम में एक मेजर प्रॉब्लम राजस्थान की डेजर्ट कंडीशन होने वाली है, क्योंकि मेनली अर्जुन टैंक को राजस्थान जैसे सेक्टर में ही डिप्लॉय किया जाएगा। और दूसरा प्रॉब्लम एक अनमैन्ड टैंक के लिए एक यूजर इंटरफेस को तैयार करना होने वाला। अब अगर इन दोनों प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल लिया जाता है तो ये आगे चल के आर्मर्ड बैटल में काफी हद तक काम आ सकते हैं और स्पेशली इसमें जो ह्यूमन कैजुअलिटी हो रहा है उसको काफी हद तक यहाँ पे डिक्रीज किया जा सकता है। अगला अपडेट प्रेडेटर ड्रोन्स को लेके। अब सबको ये बात पता होगा कि अभी इंडियन नेवी की तरफ से 2 US ओरिजिन सी गार्डियन ड्रोन्स को लीज पर लेके ऑपरेट किया जा रहा है और इनको लीज पर लेके ऑपरेट करने के बाद इनकी परफॉर्मेंस में खुश होके बाद में नेवी की तरफ से इससे और भी ड्रोन को खरीदने का फैसला किया गया था और टोटली डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से ऐसे 30 ड्रोन को खरीदने का प्लान किया गया था। पर अभी ये सभी आर्म ड्रोन होने वाले हैं, जिसमें हमारी तीनों सर्विस में 10-10 करके ड्रोन को ऑपरेट किया जाएगा। बीच में कुछ ऐसे खबर सामने आए थे कि भारत शायद अभी अपनी आत्मनिर्भर प्रोग्राम को पुश करने के लिए प्रेडेटर ड्रोन की डील को कैंसिल करने वाला है। फिर उसके बाद 2-3 दिन बाद एक अपडेट सामने आया था जिसमें बताया गया था कि नहीं, अभी डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से बस इस डील को कुछ समय के लिए पेंडिंग किया जा रहा है। अभी बताया जा रहा है कि डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जल्दी से इस डील को फाइनल करने की कोशिश की जा रही है और इसके लिए एक हाई लेवल की कमेटी को बनाया जा रहा है, जिसको एक 3 स्टार रैंक के ऑफिसर लीड करने वाले हैं और उनके डिसीजन को बेस करके आगे चल के इस डील को बढ़ाया जा सकता है। वैसे अभी नहीं लगता कि इंपोर्ट बैन लिस्ट के चलते भारत इन ड्रोन्स की डील को भी कैंसिल करने वाला है, लेकिन अभी एक लेफ्टिनेंट जनरल रैंक के ऑफिसर्स की निगरानी में इस डील के अंदर खरीदे जाने वाले ड्रोन्स की नंबर को लेके थोड़ा बहुत बातचीत चल रहा है और शायद इसमें कुछ चेंजेस करने की प्लान किया जा रहा है। लेकिन अभी ये क्लियरली बताना पॉसिबल नहीं है कि इस डील में हो सकता है आगे चल के ओरिजिनल प्लान में तय किए गए ड्रोन को खरीदा जाएगा या फिर उनकी संख्या को थोड़ा बढ़ाया जाएगा या फिर उसको घटाया जाएगा। अगला अपडेट इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से। इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल ट्विटर हैंडल में पोस्ट किए गए कुछ अपडेट्स के मुताबिक अभी इंडियन कोस्ट गार्ड में ध्रुव मार्क 3 हेलीकॉप्टर की पहली यूनिट को शामिल किया जा रहा है। वैसे लगभग 2 से 3 साल पहले इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से और HAL के बीच एक कॉन्ट्रैक्ट को साइन किया गया था, जिसमें टोटल 16 एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर यानी कि ध्रुव हेलीकॉप्टर की मार्क 3 वेरिएंट को खरीदने का प्लान किया गया था। फिर उसके बाद पिछले साल जून के महीने में इंडियन कोस्ट गार्ड को HAL की तरफ से इस डील के अंदर ऑर्डर किए गए 16 हेलीकॉप्टर में से पहले 3 हेलीकॉप्टर को हैंडओवर किया गया था। फिर उसके बाद बाकी बचे हेलीकॉप्टर में से 10 हेलीकॉप्टर को मई 2022 के अंदर ही डिलीवर करने का प्लान किया गया था। अभी जिन हेलीकॉप्टर को इंडियन कोस्ट गार्ड में शामिल किया गया, इनको भुवनेश्वर में डिप्लॉय करने का प्लान किया गया और इन हेलीकॉप्टर्स को मेनली इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से अपनी ईस्टर्न बॉर्डर में डिप्लॉय करने का प्लान किया जा रहा है, जो कि भुवनेश्वर से लेके
कोलकाता तक नजर रखने वाली है। इन हेलीकॉप्टर्स को अभी भुवनेश्वर में आयोजित किए गए ऑफिशियल सेरेमनी के साथ ही इंडियन कोस्ट गार्ड में शामिल किया गया और इस हेलीकॉप्टर को इंडियन कोस्ट गार्ड के चीफ वीएस पठानिया के द्वारा इंडक्ट किया गया। इसी के साथ ही अभी इंडियन कोस्ट गार्ड की एयर विंग की स्ट्रेंथ लगभग 68 हो चुकी है, जिसमें बोथ फिक्स्ड विंग और रोटरी विंग एयरक्राफ्ट मौजूद है। अगला अपडेट भारत और पाकिस्तान की तरफ से, और अभी हम भारत और पाकिस्तान को लेके एक मेजर अपडेट के बारे में बात करने वाले। सबसे पहले आप सभी को पता होगा कि 9 मार्च को एक रिपोर्ट सामने आया था जिसमें बताया गया था कि भारत की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर एक मिसाइल को फायर कर दिया गया। फिर बाद में पता चला कि दरअसल ये मिसाइल एक्सीडेंटली फायर हो गया था। इस बात को लेकर पाकिस्तान की तरफ से भी कई सवाल किए गए थे और यहाँ तक कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर शाह महमूद कुरैशी इस बात को लेकर भारत को जंग की धमकी देने लगे थे कि भारत की ऐसी लापरवाही की वजह से तो न्यूक्लियर स्टेट के भी जंग हो सकता था और पाकिस्तान इस बात को लेकर रिटेलिएट भी कर सकता था। इस पर अभी भी यूनाइटेड नेशन और ऐसे अलग अलग इंटरनेशनल मंच में जाके भारत के खिलाफ कंप्लेन भी कर रहे हैं कि भारत एक लापरवाह स्टेट है जो कि न्यूक्लियर वेपन या ब्रह्मोस जैसे मिसाइल को रखने के काबिल नहीं है। तभी दूसरी तरफ भारत की तरफ से भी इस मिसाइल की फायर होने की असली वजह क्या है ये पता लगाने की कोशिश किया जा रहा था और इसको लेकर ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन को किया जा रहा था और अभी पता चला है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अभी अपनी फाइनल इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट कर लिया गया और इसमें अभी इंडियन एयरफोर्स की तरफ से 2 से 4 ऑफिसर को संदेह की घेर में रखा गया, क्योंकि फाइनल इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने के बाद ये बताया गया कि दरअसल मिसाइल में कोई भी टेक्निकल इशू नहीं था और ये ह्यूमन एरर की वजह से फायर हुआ था। लेकिन इसके बाद उन ऑफिशियल्स के बारे में कोई अपडेट नहीं दिया गया था। बस इतना बताया गया कि इसमें जिन भी ऑफिसर की इन्वॉल्वमेंट पाई गई है उनको अभी सिवियर पनिशमेंट मिलने वाली। तो अभी आप जाके उन लोगों से जरा पूछिए जो लोग तब बड़े बड़े स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट्स बन रहे थे और ये क्लेम कर रहे थे कि भारत ने यहाँ पे जानबूझकर ब्रह्मोस मिसाइल को फायर किया है या भारत की तरफ से पाकिस्तान एयर डिफेंस सिस्टम को या रिस्पॉन्स को चेक करने के लिए ऐसा किया गया था, या भारत की मिसाइल को पाकिस्तान की एयर डिफेंस सिस्टम ने डिटेक्ट नहीं कर पाया था या फिर डिटेक्ट करने में फेल हो गया था। मतलब एक तरीके से शाबाशी लेने की लोग कोशिश कर रहे थे। लेकिन मैंने तब भी आप सभी को बताया था कि जब तक ऑफिशियल इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होता है तब तक इस पर कोई भी कमेंट करना सही नहीं होगा, क्योंकि ये मुद्दा जितना आसान दिख रहा है उतना आसान नहीं हो सकता है और इसके कई खतरनाक पहलू सामने निकल के आ सकते हैं जो कि आगे चल के पता चलने वाला है। क्योंकि अगर ये ह्यूमन एरर की वजह से हुआ था तो जो भी ऑफिसर इसमें इन्वॉल्व पाए गए थे उन्होंने इसे किस मकसद से फायर किया था, ये सबसे बड़ा मुद्दा होने वाला। हो सकता है इसके लिए उनको पाकिस्तान की तरफ से पैसा दिया गया होगा, फिर उनको खरीद लिया गया होगा ताकि वो मिसाइल फायर कर दे और ऐसे जगह पर फायर कर दे जहां पर पाकिस्तान के कोई लोग नहीं रहते हैं और इसमें पाकिस्तान को फिजिकली तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन बाद में इसी बात को लेकर पाकिस्तान भारत को ब्लेम कर पाएगा। और अभी अगर इसमें किसी की जान चली भी जाती तो ये भारत के लिए बहुत ही बड़ा इशू हो सकता था और अभी भी देखा जाए तो इसका हमारे इमेज के ऊपर काफ़ी नेगेटिव असर पड़ रहा है और पाकिस्तान हर जगह पे जाके भारत को एक गैर जिम्मेदार स्टेट बताने की कोशिश कर रहा है। अगला अपडेट स्वार्म ड्रोन्स को लेके। रिसेंटली हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी के द्वारा मेहर बाबा स्वार्म ड्रोन कंपटीशन को आयोजित करने का प्रारंभ किया गया। अब लगभग 2 साल पहले भी ऐसे कंपटीशन को शुरू किया गया था और इसके नतीजे के तौर पर आज भारत में कई ड्रोन मैन्युफैक्चरर स्टार्टअप कंपनी सामने आ चुके हैं और अभी एक बार फिर से इंडियन एयरफोर्स की तरफ से मेहर बाबा स्वार्म ड्रोन कंपटीशन को आयोजित किया जा रहा है। कंडीशन के मुताबिक जो भी कंपटीशन में शामिल होना चाहते हैं उनके तरफ से डेवलप किए गए ड्रोन सब सेंटीमीटर साइज की फॉरेन ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करने की क्षमता रखने चाहिए और उनके साथ एंगेज होने की क्षमता रखने चाहिए। पिछली बार जब ऐसे कंपटीशन को आयोजित किया गया था तो उसमें आए और सिलेक्ट किए गए कंपनियों को भी अभी इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी के लिए ड्रोन्स को सप्लाई करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया जा चुका है और अभी ये कंपटीशन भारत में मौजूद सभी स्टार्टअप ड्रोन मैन्युफैक्चरर्स के लिए एक बहुत ही बड़ा मौका होने वाला है, जिसमें वो अपनी प्रोडक्ट को सीधे तौर पर इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी के द्वारा इवैल्यूएट करा सकते हैं। और अगर उनका प्रोडक्ट यहाँ पे सिलेक्ट होता है और इंडियन आर्मी या फिर एयरफोर्स को पसंद आता है तो आगे चल के इंडियन एयरफोर्स की तरफ से आर्मी की तरफ से इसके लिए ऑर्डर को भी प्लेस किया जा सकता है। रूल के मुताबिक जो भी स्वार्म ड्रोन को इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए सिलेक्ट किया जाएगा वो सभी के सभी GPS डिनाइड एनवायरनमेंट में ऑपरेट करने की काबिल होने चाहिए और साथ ही इनकी मिनिमम ऑपरेशनल टाइम 30 मिनट तक होना चाहिए, जो कि डे नाइट कंडीशन में ऑपरेट करने के लायक होने चाहिए। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।